हेलो स्टूडेंट्स, क्या आप जानते हैं कि पहले मानव का प्रकृति से क्या संबंध था और वर्तमान में प्रकृति के साथ मानव का क्या संबंध बन रहा है। आप बॉलीवुड के गानों के थ्रू आसानी से समझ सकते हैं कि पहले के गाने आप लोग ज्यादातर सुनेंगे तो प्राकृतिक संबंधों के साथ मानव के संबंध स्थापित होते थे। जैसे अपनी भावनाओं के व्यक्ति जब नायिका करती है कि हाय हाय ये मजबूरी, ये मौसम और ये दूरी, तेरी 2 टकिया की नौकरी, मेरा लाखों का सावन जाए। तो आजकल क्या गाना हो गया, 4 बोतल वोद का, काम मेरा रोज का, और पार्टी यूं ही चलेगी। यस, नाउ थिंग्स आर चेंजिंग, जस्ट थिंक।